नमस्कार दोस्तों। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एवं नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर से क्लिक कर लीजिए, क्योंकि जैसे ही कोई मैं वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल सके। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, रेलवे में अप्रेंटिसशिप के लिए बहुत ही गजब का मौका आपके लिए सामने निकल के आया है। आइए देख लेते हैं। तो यह देखिए फ्रेंड्स, यह नोटिस आपकी 23/2/2019 को जारी हुई है रेलवे की तरफ से अप्रेंटिस के लिए। तो इसमें मैं बताऊंगा आपको कि कौन कौन सी ट्रेड के लिए कितनी वैकेंसियां हैं एवं आपकी योग्यता क्या होनी चाहिए, आपका एज लिमिट कितना है, आपका परसेंटेज कितना होना चाहिए, जो आपका क्वालिफिकेशंस सॉरी फ्रेंड्स जो आपका सिलेक्शन है वह किस आधार पे होगा, और इसके साथ साथ आपको फॉर्म किस प्रकार से फिल करना है, ऑनलाइन या ऑफलाइन, और इस फॉर्म को फिल करने के लिए कितना चार्ज है। तो इस वीडियो में ये सभी जानकारियां आपको मिलने वाली हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अभी से कर दीजिए वीडियो को लाइक, क्योंकि यह आपके लिए बहुत ही गजब का मौका है अप्रेंटिस के लिए। दोस्तों, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, वो भी बिना स्किप के, क्योंकि इस वीडियो में बहुत सारी जानकारियां ऐसी भी हैं जो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। यदि आप उसको स्किप कर देंगे तो हो सकता है कि आपको आगे चल के सिलेक्शन प्रोसेस में कोई दिक्कत ना हो। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यह देखिए फ्रेंड्स, मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, रेलवे कोच फैक्ट्री कपूरथला से यह वैकेंसी सामने आई है अप्रेंटिस के लिए। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, कपूरथला जो है वो आपके पंजाब में पड़ता है, और यहाँ पर आपकी टोटल 223 वैकेंसियां सामने आई। यहाँ पे देख सकते हैं 223 वैकेंसी अप्रेंटिस के लिए सामने आई हुई है, जो कि ITI स्टूडेंट के लिए है। इस वैकेंसी की लास्ट डेट आपकी जो है 23/3/2019 है। तो फ्रेंड्स, इससे पहले मैं आपको इस वैकेंसी के बारे में पहले बता दूं। यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, दिया हुआ है कि किस किस ट्रेड के कितनी कितनी वैकेंसियाँ हैं। देखिए यहाँ पे फिटर है, वेल्डर, मशीनिस्ट, पेंटर, कारपेंटर, मशीनिक, और आपका इलेक्ट्रीशियन, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक, AC एंड रेफ्रिजरेटर मैकेनिक। तो फ्रेंड्स, इसमें आपका देखिए फिटर में 27 पोस्ट जनरल के लिए है, SC के लिए 8, ST के लिए 4, OBC के लिए आपकी 15 पोस्ट है। टोटल आपकी 54 पोस्टें आई हुई हैं। और आपका PWD के लिए 2 पोस्ट और एक्स सर्विसमैन के लिए 2 पोस्ट है। इसके साथ साथ आपका नेक्स्ट वेल्डर के लिए है आपका 27 पोस्ट जनरल के लिए, 2 पोस्ट SC के लिए, 4 पोस्ट SC के लिए, 14 पोस्ट आपका OBC स्टूडेंट के लिए। टोटल आपके 53 पोस्ट हैं वेल्डर के लिए, और PWD के लिए 2 पोस्ट अलग से, और एक्स सर्विसमैन के लिए भी 2 पोस्ट। तो फ्रेंड्स, यह वैकेंसी, इसके साथ साथ आपका मशीनिस्ट के लिए कितना है, जनरल के लिए 10 पोस्ट, SC के लिए 3, ST के लिए 2 पोस्ट, OBC के लिए 5, टोटल आपका 20 पोस्ट है, और एक PWD के लिए, एक एक्स सर्विसमैन के लिए। नेक्स्ट आपका पेंटर के लिए आपका 9 पोस्ट जनरल के लिए है, 3 पोस्ट SC के लिए, 1 पोस्ट ST के लिए, OBC के लिए आपका 14 पोस्ट है, और टोटल आपके 17 पोस्ट हैं। PWD में आपका 1 पोस्ट है, और एक्स सर्विसमैन के लिए 2 पोस्ट। इसके साथ साथ नेक्स्ट है आपका कारपेंटर के लिए आपका 12 पोस्ट है जनरल के लिए, SC के लिए 4 पोस्ट, ST के लिए 2 पोस्ट, OBC के लिए टोटल 6 पोस्टें हैं, और आपका टोटल वैकेंसी है आपकी कारपेंटर के लिए 24। इसमें PWD के लिए 1 पोस्ट है, और एक्स सर्विसमैन के लिए 1 पोस्ट है। नेक्स्ट आपका मैकेनिक है, मैकेनिक मोटर व्हीकल के लिए, जनरल के लिए 3 पोस्ट, SC के लिए 1, ST के लिए 0 पोस्टें हैं, OBC के लिए 2 पोस्ट है। टोटल आपकी 6 पोस्ट है, और आपका PWD और एक्स सर्विसमैन के लिए कोई पोस्ट नहीं है। नेक्स्ट आपका इलेक्ट्रीशियन में जनरल के लिए आपका 15 पोस्ट है, और SC के लिए 5, ST के लिए 2, OBC के लिए 8 पोस्ट, और टोटल नंबर ऑफ पोस्ट कितने हैं, 30 है इलेक्ट्रीशियन के लिए, 1 है PWD, 1 है एक्स सर्विसमैन। उसके बाद नेक्स्ट है आपका इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक के लिए, जनरल में 5 पोस्ट है, SC 1, ST भी 1, OBC 3, टोटल आपके 10 पोस्टें हैं इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक की, और इसमें PWD एक्स सर्विसमैन के लिए कोई वैकेंसी नहीं है। नेक्स्ट आपका AC एंड रेफ्रिजरेटर मैकेनिक्स, इसमें आपका जनरल का है 5 पोस्ट, SC का है 1 पोस्ट, ST का है 1 पोस्ट, OBC 2, टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी 9 पोस्टें हैं, और PWD एक्स सर्विसमैन के लिए कोई वैकेंसी नहीं है। और फ्रेंड्स, टोटल वैकेंसी आपकी जो है
223 वैकेंसियाँ आई हुई हैं टोटल। और इसमें आपका जनरल का 113, 34 आपका SC, 17 ST, OBC 59। तो यह हो गई वैकेंसी की डिटेल। यहाँ आप लोग इसका स्क्रीनशॉट लेकर के भी देख सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट है आपका फ्रेंड्स कि मोड ऑफ सिलेक्शंस, आपका सिलेक्शंस किस प्रकार से होना है। आपका जो सिलेक्शन है वह मेरिट लिस्ट के अनुसार होगी। आपका मेरिट, आपका रिटन एग्जाम नहीं लिया जाएगा। इसमें आपका सिलेक्शन ओनली मेरिट लिस्ट के अनुसार होने वाली है, जो आपके लिए बहुत ही खुशी की बात है। तो फ्रेंड्स यह मेरिट लिस्ट आपकी जो है हाई स्कूल और ITI के परसेंटेज के अनुसार बनेगी। यदि आप हाई स्कूल और ITI में अच्छा परसेंटेज गेन किए हैं तो आपका सिलेक्शन पक्का है। इसमें आपका फ्रेंड्स मेरिट लिस्ट के अनुसार आपकी एक लिस्ट आएगी। उसके बाद आपकी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाएगा, फिर आपका मेडिकल होगा, फिर आपका सिलेक्शन हो जाएगा अप्रेंटिस के। यदि आप इस फॉर्म को फिल कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि जैसे ही इससे संबंधित कोई और नोटिस आएगी तो मैं इस पर आपको बता दूंगा। और नोटिफिकेशंस बेल को यदि आप ऑन किए रहेंगे तो आपको उसकी नोटिफिकेशंस तुरंत प्राप्त हो जाएंगी। अब मैं आपको बता दूं एज लिमिट से संबंधित बातें। आपकी एज क्या होनी चाहिए? आपका एज मिनिमम 15 और मैक्सिमम 24 साल होनी चाहिए। और यह मैक्सिमम 23/2/2019 के पहले हुआ हो। सॉरी फ्रेंड्स, इसमें शुड नॉट हैव कंप्लीटेड 24 ईयर। आप 24 साल कंप्लीट न किए हों, 24 साल से आपका एज कम ही होना चाहिए, जो कि आपके 23/2/2019 तक वैध है। इससे पहले आप 24 साल न हुए हों। और फ्रेंड्स इसमें आपका SC के लिए 5 साल का है रिलैक्सेबल एज लिमिट अपर। उसके बाद आपका 3 साल का OBC कैंडिडेट के लिए। और इसके बाद नेक्स्ट है आपका फ्रेंड्स कि पर्सनल डिसेबिलिटी के लिए अपर एज लिमिट आपकी 10 साल है। 10 साल और बढ़ा दिया गया है, इसमें रिलैक्सिबिलिटी दी है। आपका एक्स सर्विसमैन के लिए भी 10 साल एक्स्ट्रा है। तो फ्रेंड्स इसके साथ साथ आपका मिनिमम क्वालिफिकेशंस क्या होना चाहिए, इसमें देख लीजिए। मिनिमम क्वालिफिकेशंस आपकी होनी चाहिए हाई स्कूल इक्विवेलेंट टू 10+2 एग्जामिनेशन विद मिनिमम 50% मार्क आपके हाई स्कूल में होने चाहिए। और आपके ITI, आपका ITI सर्टिफिकेट जो है फ्रेंड्स, यहाँ पे देखिए बहुत इंपॉर्टेंट बात यह है कि ITI सर्टिफिकेट आपका जो है वह नेशनल काउंसिल फॉर वोकेशनल ट्रेनिंग NCVT के तहत जारी होना चाहिए। यदि आपका ITI सर्टिफिकेट NCVT के तहत जारी नहीं है तो आप इस फॉर्म को फिल बिल्कुल मत करिएगा, नहीं तो आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशंस के टाइम आपको आपकी उम्मीदवारी कैंसिल कर दी जाएगी। यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड्स, यह जो सूचना आई हुई है इसी में ये पोर्शन यह इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट के लिए, इसको आप लोग देख सकते हैं, इंग्लिश मीडियम के छात्र। नेक्स्ट है आपका जो एप्लीकेशंस है वह ऑनलाइन फॉर्म फिल किया जाएगा, जो कि आपका पेमेंट फीस 100 रुपये है। वह नॉन रिफंडेबल शुल्क है, यह रिफंड नहीं होगा। और इससे संबंधित एक जानकारी दी गई है कि द कैंडिडेट हुज फॉर्म फिल्ड कंप्लीटेड सक्सेसफुली, यदि आप अपना फॉर्म फिल कर लेते हैं उसके 2 दिन के बाद ही आपको पेमेंट करना है, वो भी ऑनलाइन पेमेंट होगा। नेक्स्ट देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट बातें की गई है कि नो फी रिक्वायर्ड टू बी पेड SC ST PWD वुमेन कैंडिडेट्स। तो यह बहुत ही इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है आपको फॉर्म को किस प्रकार से अप्लाई करना है। यदि आप इसमें इच्छुक हैं, आप यह योग्यता रखते हैं, तो आपको फॉर्म किस प्रकार से अप्लाई करना है वह मैं आगे बता रहा हूं। आपको सिंपली यहाँ पे वेबसाइट दिया हुआ है www.rcf.indianrailways.gov.in, इस पर क्लिक करना है। यहाँ से जाकर के आपको ऑनलाइन एप्लीकेशंस में अपना फॉर्म फिल कर देना है। इसमें आपका नेम, फादर नेम, डेट ऑफ बर्थ, ये सभी आपके मैट्रिकुलेशन सर्टिफिकेट के अनुसार होने चाहिए। इसमें आपको फॉर्म भरते समय कोई भी गड़बड़ी नहीं करनी है, नहीं तो आपकी बाद में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम कोई भी सुनवाई नहीं होगी, सीधे आपकी उम्मीदवारी रद्द कर दी जाएगी। तो फॉर्म को ध्यान से भरिएगा। यदि आपको फॉर्म भरना सीखना है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिए, मैं आपको बताऊँगा कि किस प्रकार से फॉर्म भरना है। इसका एक सेपरेट अलग से वीडियो बना दूंगा, जिससे कि आप कोई गलती ना करें फॉर्म भरते समय। तो फ्रेंड्स यदि आप योग्यता रखते हैं, तो यदि आप
फॉर्म फिल करना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिए। मैं बताऊंगा कि किस प्रकार से फॉर्म को फिल करना है। और वीडियो के ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिए अपने मित्रों के साथ, जिससे कि सभी लोग इस अप्रेंटिसशिप का लाभ उठा सकें, फॉर्म को फिल कर सकें। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, सी यू, टेक केयर।